यहां पानी चांदनी की तरह चमकता है। आंधियां चलती हैं और मेरी रेत के ढू उड़कर मीलों दूर फिर से बन जाते हैं। ये मेरी अनश्वरता है, ये दिन की चट्टान है जिस पर मैं बैठता हूं। प्रतीक्षा और अंधकार, उम्मीद और पश्चाताप, वासना और दिसंबर, वसंत और धुआं, मैं हरेक के साथ कुछ देर रहता हूं। तारों की तरह टूटते हैं प्रतिज्ञाओं के शब्द, अंतरिक्ष में गुम होते हुए उनकी चमक भर दिखती है। चंद्रमा को मैं प्रकट करता हूं किसी ब्लैक होल में से और इस तरह अपने को संसार में से गुजारता हूं। इस संसार में मेरे पास प्रेम जन्य ये शरीर है अलौकिक, इसी में रोज खिलते हैं फूल और यहीं झर जाते हैं। बहती हैं नीली नदियां और वाष्पित होती हैं, जो मिलती हैं समुद्र में, गिरती हैं फिर बारिश के साथ। यही है उतना निर्जन जो जरूरी है सृष्टि के लिए। इसी में कोलाहल है, संगीत है और बिजलियां, पुकार है और चुप्पियां। यही है वे पत्थर जिन पर काई जमा होती है। यही घेर लेती हैं खुशियां और एक दिन बुखार में बदल जाती हैं। ये सूर्यास्त की तस्वीर है, देखने वाला इसे सूर्योदय की भी समझ सकता है। प्रेम के वर्तुल हैं सब तरफ, इनका कोई पहला और आखिरी सिरा नहीं। जहां से थाम लो वहीं शुरुआत, जहां छोड़ दो वहीं अंत। रेत की रात के अछोर आकाश में ये तारे चुंबनों की तरह टिमटिमाते हैं और आकाश गंगा एक मादम मध्यम चीख की तरह इस छोर से उस छोर तक फैली है। रात के अंतिम पहर में ये किस पक्षी की व्याकुलता है, किस कीड़े की किर किर चींचट। हर कोई इसी जन्म में अपना प्रेम चाहता है, कई बार तो बिल्कुल अभी ठीक इसी क्षण। आविष्कृत हैं इसीलिए सारी चेष्टाएं, संकेत और भाषाएं। चारों तरफ चंचल हवा है वानस्पतिक गंध से भरी। प्रेम की स्मृति में ठहरा पानी चांदनी की तरह चमकता है और प्यास का वर्तमान पसरा है क्षितिज तक। तारों को देखते हुए याद आता है कि जो छूट गया, जो दूर है, अलभ्य है, जो वो भी प्रेम है। दूरी चीजों को नक्षत्रों में बदल देती है।